यह है HP K300 गेमिंग कीबोर्ड जो कि कलरफुल बैकलाइट के साथ आता है। HP K300 कीबोर्ड पॉलीकार्बोनेट से निर्मित है। इसमें 104 कीज़ US लेआउट के अनुसार दी गई है। 19 एंटी घोस्टिंग कीज़ हैं। यदि आप अपने लैपटॉप या डेस्कटॉप के लिए कीबोर्ड की तलाश कर रहे हैं तो HP K300 कीबोर्ड आपकी पहली पसंद बन सकता है। प्रोडक्ट की स्पेसिफिकेशन और करंट प्राइस चेक करने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स को ज़रूर देखें। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल ग्लोबल इनटेक। यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें। वीडियो का नोटिफिकेशन प्राप्त करने के लिए बेल आइकन को प्रेस कर दें। HP K300 मेम्ब्रेन गेमिंग कीबोर्ड है जिसमें मैकेनिकल कीबोर्ड की साउंड को आप फील कर सकते हैं। यह क्लासिक ब्लैक कलर में उपलब्ध है। HP K300 में रेनबो बैकलाइट दी गई है जिससे अंधेरे में कूल लाइट का अनुभव होता है। इसकी करंट रेटिंग 5 वोल्ट DC है।